बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू खाना ख़जाना विद सफ़िया। मेरी यूट्यूब फैमिली को अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ चिकन यखनी सूप की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। चिकन यखनी सूप बहुत ही कम बजट में बनाया जा सकता है। सर्दियों में यखनी सूप बच्चों और बड़ों सभी को पीना चाहिए। यह हमें नज़ले, ज़ुकाम और खांसी से महफूज रखता है। तो फिर चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। 1.5 पाव चिकन, जिसमें हमने गर्दने, बाजू और पसलियों की हड्डियां ली हैं, क्योंकि सूप में इन्हीं से ही जायका आता है। 2 मीडियम साइज़ की प्याज, जिसकी हमने कटिंग कर ली है। ज़ीरा 1 खाने का चम्मच, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी लौंग, 1 तेज़पात, 1 बड़ी इलायची, 3 टुकड़े दालचीनी के, साबुत धनिया 2 खाने के चम्मच, लहसुन अदरक का पेस्ट 2 खाने के चम्मच, 2 अदद अंडे, नमक हस्बे ज़रूरत, हल्दी आधी चाय का चम्मच। भगोने में हमने 3 खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल गरम कर लिया है। इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट और हल्दी ऐड करके भून लेंगे। अब ये भुन गया है। इसमें चिकन ऐड करके कलर चेंज होने तक पकाएंगे। कलर चेंज हो गया है। इसमें प्याज और तमाम खड़े मसाले और 2 बोल पानी भरकर ऐड कर देंगे और इसे एक उबाल आने तक तेज़ फ्लेम पर पकाएंगे। जैसे ही उबाल आ जाएगा, इस पर ढक्कन ढककर दम पर पकाएंगे आधे घंटे तक। प्याज और चिकन अच्छी तरह गल चुकी है। मसालों और हड्डियों ने अपना जायका सूप में छोड़ दिया है। अब हड्डियों को बाहर निकालकर इसमें से चिकन के रेशे निकाल देंगे और जो यखनी है इसे छान लेंगे। देखें, मैंने इसे छान लिया है। अब यखनी और चिकन को दोबारा से एक उबाल आने के लिए चूल्हे पर रख दूंगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलिएगा। अब इसमें उबाल आ चुका है, ये तैयार है। सूप में बॉयल हुए हुए अंडे कटिंग करके ऐड कर दूंगी और जायके के लिए पिसी हुई काली मिर्च और गरम मसाला ऐड कर देंगे। सुभान अल्लाह, बहुत टेस्टी है।